हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ प्रोसेस ऑफ एग्जीक्यूटिंग वर्क ऑन साइट एट ग्राउंड लेवल। बहुत सारे सिविल इंजीनियर का कमेंट आया था, सर आप बताएं क्या स्टेप होते हैं अगर हम किसी भी बिल्डिंग को कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं, कैसे एग्जीक्यूशन करना है, कैसे लेआउट करना है, स्टेप बाय स्टेप आपको बताना है। तो आज मैं आपको ये सारी चीज़ बताऊँगा। देखिए दोस्तों, सपोज करिए ये आपका ड्राइंग है, क्लियर। सपोज करिए ये वाइट कलर का आपका फील्ड है, इसमें आपने लेआउट करके आपने ये एग्जीक्यूशन के मार्क दे रखे हैं। ये सपोज करिए ये आपके जिस आपको स्क्वायर फॉर्म में जो दिख रहा है ये आपके एग्जीक्यूशन के साइज हैं, ये आपके डीप जो मार्क हैं वो आपके कॉलम के मार्क हैं। ओके, तो हमें क्या करना होता है, कैसे हम फुटिंग करते हैं, कैसे हम कास्टिंग करते हैं, कैसे लेआउट करते हैं, कैसे हम पॉलीथिन सीट का यूज करते हैं, बिटुमेन पेंट का यूज करते हैं, ये सारी चीज़ मैं आपको बताऊंगा। ये आपकी ड्राइंग है, रूम 1 रूम 2 ओपन वरांडा है। यहाँ आपके ये कॉलम आ रहे हैं, 8 टाइप ऑफ कॉलम आपकी बिल्डिंग में आ रहे हैं। तो आपको क्या करना है, आप सबसे पहले आपने लेआउट करके ये एग्जीक्यूशन का मार्क कर दिया है कि कहाँ कहाँ हमारा एग्जीक्यूशन होना है। तो देखिए नेक्स्ट स्टेप क्या होता है हमारा। सबसे पहले हम बात करते हैं क्या स्टेप होना चाहिए हमारा। सबसे पहले हम ग्राउंड पढ़ा है आपका, क्लियर। उसके बाद आपको क्या करना होता है, क्लीनिंग सरफेस एंड लेआउट। जब तक आप क्लीन नहीं करेंगे, सपोज करिए वहाँ पे आपके पेड़ वगैरह लगे हुए हैं, जब तक आप साफ़ नहीं करेंगे तो लेआउट नहीं कर पाएंगे ईजिली। तो सबसे पहले आपको क्लीन सरफेस करना है, फिर उसके बाद आपको लेआउट करना है। लेआउट करने के बाद क्या होगा, आपको एक मार्क मिलेगा एग्जीक्यूशन का इस टाइप का, क्लियर। यहाँ आपको मालूम पड़ेगा कि कहाँ कहाँ हमारे कॉलम आ रहे हैं, कहाँ कहाँ हमें गड्ढा खोदना है। तो नेक्स्ट प्रोसेस क्या है इसके बाद, देखिए अर्थवर्क एग्जीक्यूशन। जी अब की ये हमारा ग्राउंड लेवल है, क्लियर। यहाँ से हमने एग्जीक्यूशन किया है नीचे की साइड। सपोज करिए आपका गड्ढा है 4x4 का या इंटू 4, ठीक है। 4x4 लंबाई चौड़ाई और 4 फुट गहराई। तो आपने 4 फुट गहरा इसका एग्जीक्यूशन किया। नेक्स्ट स्टेप क्या होगा आपका, देखिए क्लीनिंग सरफेस हो गया, लेआउट हो गया, अर्थवर्क एग्जीक्यूशन। नेक्स्ट स्टेप आता है आपका टर्माइट कंट्रोल। ये आप समझ रहे हैं ना, टर्माइट कंट्रोल नाम से ही क्लियर हो रहा है दोस्तों। इसमें क्या रहता है, एंटी फंगस स्प्रे करते हैं हम 24 आवर के लिए, जिससे हमें आगे प्रॉब्लम ना आए टर्माइट की, क्लियर। फोर्थ आता है आपका पॉलीथिन सीट। पॉलीथिन सीट हम क्यों करते हैं, तो सबसे पहले टर्माइट कंट्रोल करना होता है आपको बेस में। इसके बाद आप अप्लाई कर सकते हैं पॉलीथिन सीट को। बहुत सारे लोग इंजीनियर नहीं करते हैं पॉलीथिन सीट टर्माइट कंट्रोल, लेकिन ये मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बता रहा हूँ। पॉलीथिन सीट का क्या यूज होता है दोस्तों, देखिए पर्पज होल्ड वाटर ऑफ कॉन्क्रीट एंड जो लूज होती है ना, वर्केबिलिटी एंड स्ट्रेंथ, उसको रोकता है दोस्तों। सीधी सी बात ये रहता है, जो कॉन्क्रीट का वाटर है उसे होल्ड करता है, क्लियर। इसलिए हम पॉलीथिन सीट का यूज करते हैं। नेक्स्ट आता है आपका पीसीसी। आपने देखा होगा किसी भी आरसीसी स्ट्रक्चर के नीचे हम पीसीसी करते हैं। उसका कारण रहता है हमें प्लेन सरफेस मिल जाता है, जिससे एंडुलेशन नहीं होते हैं और एक स्ट्रॉन्ग बेस मिल जाता है। अभी आप मिट्टी में बिना पीसीसी के किए होंगे तो आप में कोरियन का रिस्क रहता है, क्योंकि इतना कवर हम नहीं लेते हैं। मोस्टली फुटिंग में 50 to 75 mm कवर लेते हैं हम बेस में। इस कारण हम पीसीसी करते हैं दोस्तों। एक हार्ड स्ट्रैटा भी मिल जाता है। वैसे तो आपको सॉइली आप इतना डीप खोदते हैं तो वहाँ से मिल जाता है, लेकिन हम पीसीसी एडिशनल करते हैं, ठीक है। उसके बाद क्या आता है इसका स्टेप, फोर्थ पॉलीथिन सीट, फिफ्थ पीसीसी। नेक्स्ट आता है आपका रेनफोर्समेंट कॉलम सेट। आपने देखा होगा पीसीसी होने के बाद आप इस टाइप का रेनफोर्समेंट करते हैं, इसे हम कहते हैं जाल। जाल जब भी हम फुटिंग प्रिपेयर करते हैं तो सबसे पहले नीचे जाल बांधते हैं। उसके बाद हम कॉलम, जहाँ भी हमारा कॉलम का लेआउट होता है उस हिसाब से हम उस कॉलम को उस जगह पर रखते हैं। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप करते हैं, ठीक है। सपोज करिए ये आपका तैयार हो गया है, आपने लेआउट किया, उसके बाद आपने ये ग्रेड जाली बांध दी है, उसके बाद कॉलम आपने रख दिया। अब नेक्स्ट स्टेप आएगा आपका क्या, देखिए 6 आपने रेनफोर्समेंट कॉलम एंड सेट कर लिया। नेक्स्ट आता है आपका फुटिंग रेनफोर्समेंट प्लस कास्टिंग। ये आपकी फुटिंग है। सपोज करिए आपने इसकी कास्टिंग कर ली, ये स्टेप भी आपका कंप्लीट हो गया। अब 8 स्टेप क्या आता है, बिटुमेन पेंट। बिटुमेन पेंट क्यों करते हैं हम फुटिंग के ऊपर, देखिए दोस्तों लाइफ ऑफ स्ट्रक्चर के लिए दोस्तों, तो स्ट्रक्चर की लाइफ है इंक्रीज हो जाए, वाटर प्रूफिंग एजेंट की तरह काम करता है बिटुमेन पेंट हमारा, ठीक है। नेक्स्ट स्टेप क्या आता है, अगर आपने फुटिंग कर दी है, अब क्या करना है आपको, ये फुटिंग आपकी कास्ट हो चुकी है तो इसके बाद आप अगेन लेआउट करेंगे। उसके बाद क्या होगा, आपका कॉलम का कास्टिंग होगा दोस्तों लेआउट करने के बाद, ठीक है। अगेन कॉलम स्टार्टर लेआउट, ठीक है। इसके बाद आप कॉलम कास्टिंग करेंगे, उसके बाद आप प्लंथ लेवल तक कास्ट करने के बाद प्लंथ बीम को ले करेंगे, उसके बाद फिर कॉलम कंटिन्यू करेंगे। उसके लास्ट जो स्टेप आता है 11th, वो रहता है आपका अर्थ फिलिंग, जिससे आपका ये एग्जीक्यूशन का काम पूरा हो जाता है। जी दोस्तों, आपका ग्राउंड लेवल का काम मैंने आपको बता दिया है, क्या स्टेप रहते हैं हमारे, किस किस टाइप से हम
इतनी प्रोसेस को एग्जीक्यूट करते हैं। तो देखिए दोस्तों, क्लियर। अगर आपको इससे रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। देखने के लिए धन्यवाद।